Good morning, students. Welcome class 7th science. Today we are going to discuss about fiber to fabric. That is chapter number 3. In your previous class you have already studied about this fiber to fabric and types of fibers that we have studied. Types of fibers: natural fibers and synthetic fibers. Natural fibers can be obtained from plant fibers and animal fibers. Plant fibers we have already studied in our previous class. Now we are going to discuss about animal fibers. Now animal fibers, let's talk about the fabrics that is obtained from animal. There are two very important animal fibers, that are wool and silk. And wool and silk can be obtained from different animals, like wool is obtained from sheep, yak, goat, and silk is obtained from cocoon of silk moth. And wool is obtained, that is, in different variety, different texture, different color, different shapes, that we get it from these animal fibers. There is one more animal called shatoos. Actually, it's now banned. It's commonly seen in parts of Jammu and Kashmir. Shatoos is derived from a small deer, and to get this wool, that you have to kill deer. So this wool has now been banned. But this is considered as one of the finest wool. Okay, so now let's talk about wool in detail. Wool is obtained from the hair of animals like sheep, goat, camel, yak, alpaca, and llama. These animals bear a thick coat of hair on their body and live in cold climates. The thick coat of hair traps a lot of air and keeps the body warm, as air is bad conductor of heat. It prevents the warmth of the body from escaping and also prevents the coldness of surrounding air from entering the body. We all have seen fur, yes, and we love to wear clothes that are having fur, like jackets or kurtis or something, sweaters, like, right? And this wool that is made of fur, that is obtained from different animals, and those animals are having a thick coat of hair. जो हेयर है, हेयर की कोटिंग है, वो काफी थिक होती है, सो दैट दे कैन बियर द कोल्ड वेदर ऑल्सो. दे कैन प्रोटेक्ट देमसेल्व इन कोल्ड क्लाइमेट जस्ट बिकॉज ऑफ थिक कोट ऑफ हेयर. ओके, एंड दैट थिक ऑफ कोट ऑफ हेयर ट्रैप्स अ लॉट ऑफ एयर सो दैट देयर बॉडी कीप वार्म बिकॉज इट्स अ एयर इज अ बैड कंडक्टर ऑफ हीट. एंड वन मोर थिंग, these few points will come again and again, so please listen it carefully. Now what is wool? Wool, we know it's a kind of a cloth, it's a kind of a fabric, right? Wool is a soft wavy hair or fur that covers the body of animals like sheep and goat. Kya hai, agar hum वूल, उस वूल की बात करें जो हमें पता है, वो क्या है, उस वूल के हम क्लोथ्स डालते हैं, राइट, जो कि हम यूजुअली विंटर्स में ही डाले जाते हैं. वी आर नॉट एबल टू वियर वूलन क्लोथ्स इन समर्स. वूल एक्चुअली है क्या? ये एक वेवी हेयर्स है, एक कोटिंग है एनिमल्स की बॉडी के ऊपर, ठीक है, एक हेयरी कोटिंग है जिसे हम कह सकते हैं. बिकॉज ऑफ द वेवी फाइबर्स होने की वजह से जो वूल है, जो फैब्रिक
वूल से बना होता है, वो बहुत बल्की होता है, बहुत हैवी होता है। हम कहते हैं ना कि वुलन क्लॉथ्स जो है वो स्पेस ज्यादा लेते हैं, दे आर टू बल्की देन समर क्लोथ्स जस्ट बिकॉज ऑफ वेवी फाइबर्स की। ऐसा नहीं है कि स्ट्रेट स्ट्रैंड होते हैं उनके, उनके वेवी फॉर्म में होते हैं, जिसकी वजह से जो वूल है हमारी वो बल्की हो जाती है एंड इट ट्रैप मोर एयर एंड ड्यू टू दैट आवर बॉडी फील वार्म एंड इट हेल्प्स इन बॉडी वार्म एंड हेल्प टू ट्रैप हीट ऑफ द बॉडी ड्यूरिंग विंटर सीजन। क्लियर? एंड वूल फाइबर्स दैट आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम एनिमल हेयर they are converted to woolen yarn. You know what is the process that you have studied in your previous class, but still I am telling you again. First of all, you are having fibers with you, then you convert it into yarn, then finally we get fabric, right? This is the process. Fiber kya hote hain, bahut hi fine patle patle threads hote hain. यार्न की होती है जब हम उन स्ट्रैंड्स को, उन फिलामेंट्स को जो बहुत ही पतले बिल्कुल एक कॉटन के रेशे की तरह होते हैं, ठीक है, अगर हम उन डिफरेंट बहुत पतले पतले थ्रेड जो एक थ्रेड के अंदर से भी आगे थ्रेड अगर हम खींचे तो वो निकल सकते हैं, ठीक है, उस टाइप का अगर थ्रेड है तो उन थ्रेड्स को जब हम कंबाइन करते हैं तो हम क्या बना लेते हैं, यार्न। और जब हम यार्न को कंबाइन करते हैं बहुत सारे यार्न को तो उनसे हमें हमारा क्या बनता है, फैब्रिक। जब हम यार्न्स को कंबाइन करते जाते तो हमारा फैब्रिक एंड देन उन फैब्रिक से हमारा क्या बनता है, क्लोथ। क्लियर? नाउ यू कैन सी हियर फिगर 3.2, वूल टू वूल फाइबर, वूल यार्न एंड वूल क्लोथ। दिस इज शीप, शीप से ही देखिए वूल फाइबर, देन वूल यार्न एंड देन वूल क्लोथ। See here, I show it to you. I am having this cotton. See this. What is this? These are, if you are able to see, these are filaments. Or you can say if it is thread instead of cotton, then these are fibers. And if I collect all these fibers, then I can make this fine thread and this is called yarn. And if I am having so many yarn like this, then I can convert that yarn into fabric and then cloth, right? Now how does wool help the animal? The hairy coat of sheep or goat is referred to as fleece or wool. Fleece and wool one and the same thing, but what is the fleece? Fleece is hairy coat of sheep, that we have already studied, that coating, hairy coating of sheep or goat or any other animal, that is referred to as fleece. Fleece, hairy coat. Fleece, hairy coat. Okay, fleece is related with hairy coat. Now, why, what is the purpose of wool actually? It's this already we have studied. That's why I told you that five lines that we have studied on page first of the chapter are very, very important. What is wool and why wool is used, and these lines will be used again and again, so please read it carefully. Wool keeps the animals warm during the cold winter season. Why? Because it traps a lot of air, and air is a bad conductor of heat. See, we have already studied on this page, on previous page. Now, wool from these animals is removed once a year. Why it is removed once a year? You can underline these few points because number of questions can be asked and each point is comes in form of a question. Like, why wool keeps the animals warm? Why
wool is removed once a year. So why wool is removed once a year? And it is removed during the beginning of the summer. It is removed in summer because the animals can survive without the wool coat. Like, right? And by winter season, they can get their wool back. So that we remove this, wool once a year, but during the beginning of summer. Hairy coat of different animals differs in size, color, length, weight, etc. That I have told you that hairy coat of different animals are having different size, different color, length, weight. So these are the textures which can differ. The quality of wool depends on the type of wool fibers obtained from the animal naturally. Because different type of wool that we get from different animal definitely may differ in texture of the wool. Next is fleece or wool of sheep. Fleece of sheep have two type of fibers, coarse bird hair and fine soft under hair. Basically fleece, you know now, fleece, that the hairy coat of animal is referred to as fleece. Now coarse bird hair means rough bird hair and fine soft under hair. In this paragraph, basically we are talking about selective breeding. The wool fiber that is obtained from soft under hair present close to the skin of animal. Some breed of sheep have only the soft under hair. They are obtained by a special process known as selective breeding. Selective breeding is a process of selecting the parents for obtaining special characteristics in their offspring. Selective breeding is repeated over many generations to get such animals. Actually, selective breeding is basically, what do you mean by this? इस तरह से हम ब्रीड सिलेक्ट करते हैं कि ताकि जो जो भी हमें कैरेक्टरिस्टिक्स उनके ऑफस्प्रिंग में चाहिए तो हम उस तरह की ब्रीड को सिलेक्ट कर लेते हैं ताकि उनके कैरेक्टरिस्टिक्स उनके ऑफस्प्रिंग में आ जाए. ठीक है. और वो जो सिलेक्टिव ब्रीडिंग है, जो भी हमने सिलेक्ट की है अकॉर्डिंग टू आर डिजायर्ड टेक्सचर, कि हम चाहते हैं कि इस टाइप का हमें टेक्सचर प्रोवाइड हो, तो उस टाइप की जब हम ब्रीडिंग सिलेक्ट करते हैं, जो भी हमने ब्रीड सिलेक्ट की है वही रिपीट करते रहते हैं हम काफ़ी जनरेशन तक, ताकि वो एक जो ब्रीड, जो एक टेक्सचर, जो डिजायर्ड वूल हमें मिल रही है फाइनली, वो पर्टिकुलर एवरी टाइम ना हो के वो नेचुरल हो जाए कि हमें इस ब्रीड से हमें यही टाइप की वूल मिलेगी. नेक्स्ट इज एनिमल्स दैट यील्ड वूल. वूल कैन बी ऑब्टेन्ड फ्रॉम नंबर ऑफ एनिमल्स लाइक शीप, गोट, याक एनिमल्स, llama and alpaca. The quality of wool depends upon the animal from which it is obtained. From example, angora wool and mohair are fine quality of wool, and lustrous wool are obtained from very fine soft hair of angora goat. Kashmiri and pashmina wool are obtained from the goats found in the mountains of Kashmir and Tibet. Several breeds of wool yielding animals are found in different parts of the world. एनिमल्स दैट ईट वूल, कि डिफरेंट काइंड ऑफ एनिमल्स गिव डिफरेंट क्वालिटी ऑफ वूल, राइट. एंड वन एग्जाम्पल इज गिवन हेयर कि अंगोरा वूल जो है एंड मोहर वूल जो है वो बहुत ही फाइन क्वालिटी की वूल होती है, और वो हमें किससे मिलती है, अंगोरा गोट से. ठीक है. कश्मीर एंड पश्मीना वूल है वो हमें कश्मीर या तिब्बत में मिलती है. आप कश्मीर और तिब्बत में जाते हैं, आपको नॉर्मली क्या परचेज करते हैं वहां से, शॉल परचेज करते हैं या स्वेटर्स परचेज करते हैं. देन वी कैन इजिली फाइंड आउट द डिफरेंस बिटवीन द वूल और डिफरेंस बिटवीन द फैब्रिक दैट वी गेट इट फ्रॉम कश्मीर और तिब्बत. ओके. नाउ द नेक्स्ट वन इज टेबल 3.1.
name of animal, first is sheep, quality of wool that we get it, different types of merino wool, and merino wool is one of the finest wool and it is used for making the best quality of woolen clothes. Products of wool, sweater, carpets that is made from this type of wool, where it is found mostly in North India and other parts of world. Next one is got Angora wool, that is mohair, cashmere and pashmina wool that we get from goat. Shawls, sweaters, coats, fine pashmina shawls, and hilly region of Jammu and Kashmir, where it is found J&K. Next one is yak. Quality of wool is little rough, outer wool and soft inner wool. Outer part is little bit rough and inner part is very soft. That product of wool blankets, socks, hats. You know, when we touch the blanket from outer part, we feel little bit roughness in there. Little bit roughness is there. And same is in hats and socks. It is found Ladakh, Tibet, Nepal and Sikkim. Next one is camel. Quality of wool is produce fine wool. Products of wool, scarves, gloves and jackets. Where it is found Inner Mongolia and in China. Next one is llama. Quality of wool, lightweight, luxurious and soft wool. Products of wool, good quality woolen clothes. Where it is found Andes mountains in South America. Alpaca, very fine wool. Products of wool, shawls, stoles and fine carpets. Where it is found, Peru and other areas of South America. Clear? Now you can see the images of the animals, sheep, goat, yak, camel, llama and alpaca. I think these two are new for you. All you have seen before in your junior classes. Next one is some Indian breeds of sheep. Before this, we have talked about types of different wool. We have studied types of different wool. Now we are studying about some Indian breeds of sheep. Category in sheep. Name of breed of sheep. First is Lohi. Quality of wool, very good quality wool. States where it is found, Rajasthan and Punjab. Next is Rampur, Busher. Quality of wool, brown fleece, it's brown in color. States where found, Uttar Pradesh, Himachal Pradesh. Next is Nali. Quality of wool, carpet wool, Rajasthan, Haryana and Punjab. Next breed is Bakhadwal. Quality is woolen shawls and states are Jammu and Kashmir. Name of breed, next one, Marwadi. Coarse wool, that is rough wool. States where it is found, Gujarat. Next is Patanwadi. Quality of wool is for hosiery and state is Gujarat where it is found. These are the Indian breeds of sheep. Clear? Now the next one is production of wool. You will find this repeated things here. Wool is mainly obtained from sheep, that we all know. For this, sheep are reared and bred. Then their hair is cut and processed into wool. Now we'll study about rearing and breeding of sheep and how the wool is obtained and processed. अभी तक हमने पढ़ा कि शील हमें wool हमें sheep से मिलती है. Sheep को कैसे rearing की जाती है, कैसे उसकी ब्रीडिंग की जाती है, उसके हेयर कट किए जाते हैं और उसको वूल में कन्वर्ट किया जाता है. अब हम क्या पढ़ेंगे कि रियरिंग और ब्रीडिंग ऑफ शीप के बारे में पढ़ेंगे कि वूल एक्चुअली ऑब्टेन्ड होती कैसे, कैसे प्रोसेस होती है. अभी तक हमने पढ़ा कि ऐसे ऐसे होता है, अब हम पढ़ेंगे कैसे होता है, हाउ. ओके, अब हम पढ़ेंगे, पहले हमने क्या किया था, ऐसे होता है. Now what we will study, how rearing of sheep. Rearing of sheep means to look after sheep. हम कहते हैं ना ध्यान रखना, take care करना.
तो रियरिंग ऑफ शीप मीन्स टू लुक आफ्टर शीप बाय प्रोवाइडिंग देम फूड शेल्टर एंड हेल्थ केयर. द पर्सन हूसोएवर टेक केयर ऑफ द शीप ही हैज टू हियर शी हैज टू प्रोवाइड फूड शेल्टर एंड हेल्थ केयर. कि रोटी कपड़ा और मकान तो सबकी नीड है ना, सबकी जरूरत है. तो जो भी शीप का ध्यान रख रहा है उसको ये सब कुछ ध्यान रखना पड़ेगा. खाना टाइम से मिले, क्या खाना देना है, किस टाइप का खाना देना है, जगह हो रहने की, उसकी हेल्थ का भी ध्यान रखना है कि टाइमली उसे अगर खाना नहीं मिलेगा तो डेफिनेटली कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो बीमार हो जाएगा. और जो लोग ध्यान रखते हैं शीप का उनको क्या बोलते हैं? यू ऑल नो, टेल मी. यस, शेफर्ड्स. एंड शीप आर रियर्ड फॉर प्रोड्यूसिंग वूल. जो शेफर्ड्स हैं वो ध्यान किस लिए रखते हैं? ताकि वो जो वूल है वो अच्छे से प्रोड्यूस कर पाए. अगर वो अच्छे से उनका ध्यान रखेंगे तो प्रोसेस बिल्कुल अच्छे से चलेगा. राइट. नाउ फूड ऑफ शीप. शीप का फूड क्या है? हैव यू एवर नोटिस्ड व्हेन यू विजिट समवेयर एंड यू हैव सीन शीप rearing in the fields, have you ever seen or noticed what is the food of sheep? Actually sheep are herbivores. These are herbivores animal and mainly eat grass and leaves. They are also fed a mixture of pulses, corn, jowar, oil cakes. What are oil cakes? Oil cakes mean basically that material that is left out the oil फ्रॉम सीड्स. जो ऑयल सीड से बच जाता है दैट इज बेसिकली द ऑयल केक्स एंड मिनरल्स. दे आर यूजली फीड ट्वाइस अ डे. दिन में दो बार इनको यूजल फीड करवाया जाता है. एंड आर और अलाउड टू ग्रेज इन अ पैश्योर. पैश्योर मीन्स अ ग्रासी फील्ड वेयर यू कैन अलाउ द एनिमल्स टू ग्रेज इन अ ग्रासी फील्ड. इन विंटर शीप आर kept indoors and fed on leaves, grains and dry food. कि उनको विंटर्स में उनको अंदर ही रखा जाता है ताकि वो बीमार ना हो जाए और उनको अंदर ही खाना दिया जाता है, बाहर नहीं छोड़ा जाता ग्रासी फील्ड में ग्रेजिंग के लिए. ओके. नेक्स्ट वन इज ब्रीडिंग ऑफ शीप. ब्रीडिंग इज डन टू ऑब्टेन शीप विद डिजायर करेक्टरिस्टिक. ब्रीडिंग क्यों करवाई जाती है? अभी हमने पढ़ा था ब्रीडिंग करवाई, हमने सिलेक्टिव ब्रीडिंग का प्रोसेस पढ़ा था कि हमने सिलेक्टिव ब्रीडिंग करवाई थी. लेकिन बेसिकली ब्रीडिंग करवाई क्यों जाती है ये भी हमने डिस्कस किया था. टू ऑब्टेन डिजायर्ड करेक्टरिस्टिक्स, ताकि हमें जिस टाइप की वूल चाहिए वो हमें वूल मिल सके. सॉफ्ट चाहिए तो सॉफ्ट टाइप के हम शीप को ब्रीड करवा देंगे, जो जिनकी वूल सॉफ्ट होती है. शीप दैट हैव थिक कॉट ऑफ हेयर फाइन फाइन टेक्सचर आर कॉल्ड शीप ऑफ गुड ब्रीड. जिनकी हेयर्स थिक कॉटिंग के होते हैं और टेक्सचर अच्छा होता है उनके हेयर्स का, उनको कौन सी कैटेगरी में कंसिडर किया जाता है? गुड ब्रीड में. शीप आर सिलेक्टिवली ब्रीड एंड बाय चूजिंग पेरेंट्स शीप फ्रॉम द गुड ब्रीड टू ऑब्टेन ऑफस्प्रिंग विद गुड क्वालिटी वूल. दिस प्रोसेस नॉन एज सिलेक्टिव ब्रीडिंग दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट. सिलेक्टिव ब्रीडिंग दैट टू ऑब्टेन गुड टाइप ऑफ ब्रीडिंग वी हैव टू चूज द पेरेंट्स सो दैट they can provide or they can obtain good offsprings. They can obtain offsprings with good quality wool. Not good offsprings, but offsprings with good quality wool. When the reared sheep develops a good thick coat of hair, the hair is shaved off to get wool fiber. Wool fiber हमें कैसे मिलता है? जो कॉटिंग, जो थिक कॉटिंग उन एनिमल्स के ऊपर होती है उनको शेव किया जाता है. जैसे रेजर से शेविंग की जाती है ना, बॉयज करते हैं, सेम प्रोसेस इज हियर. कि जो शेव, जो उनकी कोटिंग है वो कैसे रिमूव की जाती है? थ्रू शेविंग. द वूलन कोट ऑफ शीप और लॉन्ग हेयर गॉट आफ्टर बीइंग शियर्ड बट बिफोर बींग प्रोसेस इन टू यान और थ्रेड इज कॉल्ड फ्लीस. उसको यान या थ्रेड में कन्वर्ट नहीं किया जाता, सिर्फ उनका जो रिमूविंग का प्रोसेस है, जो वो रिमूव कर रहे हैं उस प्रोसेस को हम क्या बोल रहे हैं? फ्लीस. अभी हमने यही पढ़ा ना, फ्लीस क्या रीड किया था हमने? हेयरी कोटिंग ऑफ शीप.
ठीक है, तो हम सिर्फ उस प्रोसेस को, अभी हमने कुछ भी नहीं किया, कोई यार्न में कन्वर्ट नहीं किया, प्रोसेस किया ना ही उसको थ्रेड में हमने कन्वर्ट किया, यार्न ऑन थ्रेड इन द सेम थिंग। सिर्फ हम फ्लीस किसको बोलते हैं, जो हेयरी कॉटिंग होती है, राइट। फ्लीस इज हेयरी कॉटिंग, फ्लीस इज हेयरी कॉटिंग, राइट। फ्रॉम द फ्लीस वूल फाइबर इज ऑब्टेन एंड प्रोसेस इन टू वूल। फ्लीस से यानी कि हेयरी कोटिंग जो है उसे, वहां से हमें क्या मिलता है, फाइबर, ठीक है, और जिसको हम प्रोसेसिंग के बाद हमारा वूल में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। नाउ द नेक्स्ट इज प्रोसेसिंग ऑफ फाइबर, वूल फाइबर इनटू वूल। इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि बेसिकली प्रोसेस क्या है, वूल फाइबर से वूल में कन्वर्ट करने का क्या प्रोसेस है, दैट विल डिस्कस अबाउट इन डिटेल। फर्स्ट इज शेयरिंग, शेयरिंग मीन्स शेविंग ऑफ द हेयर कॉट। नेक्स्ट इज स्कोरिंग, स्कोरिंग इज क्लीनिंग ऑफ द हेयरी कॉट, हाउ वी क्लीन इट दैट विल स्टडी। सॉर्टिंग, सेपरेटिंग द डिफरेंट क्वालिटी ऑफ हेयर, दैट वी ऑल डिस्कस इन डिटेल। नेक्स्ट वन इज कॉम्बिंग, स्ट्रेटनिंग द वूलन फाइबर दैट वी हैव स्टडीड, दैट वूल आर इन वेवी फॉर्म, सो दैट वी कैन यूज दिस, वी विल यूज दिस प्रोसेस टू स्ट्रेटन द फाइबर। नेक्स्ट इज डाइंग एंड लास्ट वन इज स्पिनिंग, वेविंग एंड देन निटिंग। ओके ओके, लेट्स टेक वन बाय वन। फर्स्ट वन इज शियरिंग। द फ्लीस ऑफ शीप इज शेव्ड ऑफ अलोंग विद द थिन लेयर ऑफ स्किन। इन ओल्डन डेज दिस वॉज डन यूजिंग अ पेयर ऑफ मेटल ब्लेड्स, बट नाउअडेज मशीन इज यूज टू कट ऑफ द फ्लीस and that is similar to shaving of beards or hairs. This process is called shearing. पहले shearing, shaving कैसे, shearing is shaving, तो पहले shaving कैसे की जाती थी, metal blade से की जाती थी, लेकिन अब कैसे की जाती है, अब machine से की जाती है, machine in the sense जिस जो हमारे razor type होते हैं उनसे की जाती है, clear। और इस process को हम क्या बोल रहे हैं, shearing। द हेयरी स्किन इज ऑलवेज रिमूव्ड इन वन पीस ऑफ द इन वन पीस विद द हेल्प ऑफ क्लीपर्स और बाय मशीन सिमिलर टू दोज यूज बाय बार्बर्स। शेयरिंग इज डन ओनली वंस अ ईयर ड्यूरिंग द बिगिनिंग ऑफ समर इन द होल सीजन, सो दैट शीप गेट न्यू हेयर्स बिफोर द विंटर स्टार्ट्स एंड हैव अ थिक प्रोटेक्टिव कवर अगेन। This is a thing that we have studied, that we remove the hair once a year during the beginning of the summer so that they can get their hairs back by winters. Now the next is, here's a question arise, why does it hurt when someone pulls the hairs but not when someone cuts the hair? Dard तब क्यों होता है जब कोई हेयर्स को खींचता है, लेकिन तब नहीं होता अगर अगर कोई हेयर्स को कट करे। व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट? हेयर इज मेड ऑफ डेड सेल्स, सो इट डज नॉट हर्ट व्हेन समवन कट्स द हेयर बिकॉज दे आर डेड। इट्स जस्ट लाइक कटिंग नेल्स। अगर हमारी जो जब नेल्स आगे से ग्रोथ हो जाती है उनकी, क्या जब आप वो कट करते हैं क्या पेन होता है आपको? नहीं होता, because they are dead ones and we have to cut it. However, when someone pulls the hair, skin attached to the hair also gets pulled, which is made of living cells and nerves ending. This is the reason why it hurts. अगर आपके nails बड़े होते हैं, आप उनको क्या करते हैं, कई बार side में से cut लग जाता है and you usually just take it out from your finger. आप उसे finger से निकालने की कोशिश करते हैं, करते हैं ना, तो उस case में क्या होता है, pain होता है। ऐसे ही जब आप कट ना करने की बजाय उसको पुल करते हैं तो वो पेन होता है। पेन इसीलिए होता है क्योंकि उससे इसका स्किन भी खिंच जाती है। नेक्स्ट इज विद कंटिन्यूशन ऑफ द प्रीवियस टॉपिक, फ्रॉम दीज हेयर वूल फाइबर्स आर ऑब्टेन्ड विच आर प्रोसेस टू ऑब्टेन वूलन यार्न। वूल फाइबर ऑब्टेन करने के बाद हम क्या बनाते हैं, यार्न, ठीक है, फाइबर देन यार्न देन फैब्रिक। नाउ सेकेंड
process is, second step is scouring. It is a process of thoroughly washing the fleece or sheared skin and hair to remove grease, dust and dirt. उसको हम वॉश करते हैं ताकि क्लीन करने के बाद इससे जो ग्रीस है, डस्ट है, डर्ट है वो रिमूव की जा सके. राइट, द हाई लेवल ऑफ ग्रीस विच कंटेन्स लैनोलिन यूज इन कॉस्मेटिक इंडस्ट्री इज रिमूव बाय वॉशिंग विद डिटर्जेंट एंड एल्कलीन टैंक्स बाय मशीन. वो ऐसे नहीं है कि वाटर से वॉश करें दैट इज इनफ, वी हैव टू वॉश इट विद डिटर्जेंट एंड एल्कली ताकि वो बिल्कुल क्लीन और स्मूथ हो. जब आप मार्केट से परचेज करते हैं हम तो डेफिनेटली फैब्रिक ही परचेज करते हैं, तो जो हम वो फैब्रिक परचेज करते हैं क्या उसके कोई डस्ट या ग्रीस कुछ ऐसा होता है? नो, वो बिल्कुल फाइन होता है, अच्छा होता है, लस्टरस होता है. वाय दिस इज द प्रोसेस हाउ वी गेट इट स्काउरिंग. नेक्स्ट इज सॉर्टिंग. सॉर्टिंग इज सेपरेटिंग और सॉर्टिंग द डिफरेंट टेक्सचर्स ऑफ हेयर एंड इट इज यूजुअली डन इन फैक्ट्रीज. बेसिकली सॉर्टिंग क्या है? सॉर्टिंग है आपकी जो हम डिफरेंट टेक्सचर्स है हमारे हेयर्स के, कोई लस्टरस है, कोई बहुत अच्छी क्वालिटी का है, कोई थोड़ा डल है, किसी का कलर डिफरेंट है, किसी का शेप डिफरेंट है, किसी का साइज डिफरेंट है, किसी का कोई रफ है. देर आर नंबर ऑफ थिंग्स, सो बेस्ड ऑन दैट क्वालिटी वी सेपरेट आउट डिफरेंट यू नो डिफरेंट टेक्सचर्स ऑफ हेयर. नेक्स्ट वन इज कॉम्बिंग. कॉम्बिंग इज अ प्रोसेस ऑफ रिमूविंग कॉम्बिंग आउट स्मॉल फ्लफी फाइबर्स कॉल्ड बर्स फ्रॉम द हेयर्स एंड स्ट्रेटनिंग द एंटेंगल्ड वुलन फाइबर्स. बर्स आर स्मॉल फ्लफी फाइबर्स दैट कैन समटाइम्स बी सीन ऑन वुलन स्वेटर्स. आफ्टर द बर्स आर रिमूव्ड फूल फाइबर इज स्काउड अगेन एंड ड्राइड. बेसिकली ये क्या है कॉम्बिंग करना? कॉम्बिंग का है जो हमारी फ्लफी फाइबर्स हैं, ठीक है, जिनको हम बर्ड्स भी बोलते हैं, उनको हम हेयर्स से अलग करते हैं. प्रोसेस ऑफ रिमूविंग कॉम्बिंग आउट स्मॉल फ्लफी फाइबर, जो स्मॉल फ्लफी फाइबर्स हैं उनको क्या करते हैं, उनको रिमूव करते हैं हेयर से और उनको स्ट्रेट करते हैं. बिकॉज दे आर इन वेवी फॉर्म तो वो फ्लफी भी होते हैं, वो वेवी होने की वजह से, तो उनको हम क्या करते हैं, स्ट्रेट करते हैं. ठीक है, कॉम करना, जैसे कि हम लोग अपने हेयर्स में कॉम करते हैं, क्योंकि कर्ली हेयर्स होते हैं उनको ज्यादा कॉम्बिंग की जरूरत पड़ती है. तो इसीलिए यही सेम प्रोसेस आप उसको इमेजिन कर सकते हैं कि बर्ड्स एक्चुअली क्या है. देखिए लिखा भी यही लिखा हुआ है कि आर स्मॉल फ्लफी फाइबर्स दैट कैन समटाइम्स बी सी, वो थोड़ा सा डिफरेंट और अलग से ना लगे. बर्ड्स को रिमूव करने के बाद उन वूल फाइबर्स को इट्स स्काउड अगेन एंड ड्राइड, उनको फिर से स्काउड किया जाता है, फिर से वॉश किया जाता है और फिर उसे उनको ड्राई किया जाता है. कॉम्बिंग इज डन बाय यूजिंग कॉम्ब विद मेटल टीथ. जो कॉम्ब होते हैं वो ऐसा नहीं है कि जो हमारे पास कॉम्ब है, वी डोंट यूज दैट कॉम्ब, वी यूज अ कॉम्ब दैट इज मेड अप ऑफ मेटल टीथ. नेक्स्ट इज डाइंग. डाइंग एज द नेम इम्प्लाइज यू नो डाइंग, जो हमारा इट इज अ प्रोसेस ऑफ कलरिंग द वूल फाइबर इन डिफरेंट कलर. बेसिकली जो हमारे वूल फाइबर है वो हमारा व्हाइट, ब्राउन और ब्लैक कलर में होता है. जो नेचुरल कलर है हमारे वूल का, हमारी शीप का, वो व्हाइट, ब्राउन और ब्लैक कलर में होता है. बट इट कैन बी डाइड इन एनी कलर, तो डिफरेंट कलर्स में उसे डाई करके मार्केट में लेके आया जाता है. नेक्स्ट इज स्पिनिंग. स्पिनिंग बेसिकली इज अ प्रोसेस ऑफ स्पिनिंग द वूल फाइबर इनटू टू मेक वूल यार्न. बेसिकली स्पिनिंग एक प्रोसेस है जो हम फाइबर को यार्न में कन्वर्ट करते हैं. ठीक है, फाइबर से जब वूल में यार्न में कन्वर्ट होता है हमारा, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पिनिंग, यानी कि हमारा नेक्स्ट स्टेप. द वूल यार्न कैन बी निटेड और वीव टू मेक द फाइबर्स, सॉरी फैब्रिक्स. उसके बाद जो हमारा वूल यार्न है, यार्न मिलने के बाद उनको निटिंग की जाती है, उनकी वीविंग की जाती है ताकि हमें फैब्रिक मिल सके. द लॉन्गर फाइबर्स आर स्पन इनटू थिक वूल यार्न. जो बहुत बड़े बड़े लंबे लंबे स्ट्रैंड होते हैं, लंबे लंबे थ्रेड्स होते हैं, उनको स्पन करने के बाद हमें थिक वूल यार्न में मिलती है, विच इज यूज फॉर निटिंग स्वेटर्स. जो लॉन्ग थ्रेड्स होते हैं उनको हम स्पन करने के बाद हमें यार्न मिलते हैं और
उसको हम नेट करते हैं स्वेटर्स बनाने के लिए. वाइल द शॉर्टर फाइबर्स आर स्पन इन टू फाइन वूल यार्न, और जो छोटे थ्रेड्स होते हैं हमारे शॉर्टर फाइबर्स दैट आर स्पन टू फॉर्म फाइन वूल यार्न, विच इज यूज फॉर वीविंग ऑन अ लूम टू मेक शॉल्स. स्मॉल थ्रेड्स आर यूज फॉर वीविंग एंड लॉन्ग फाइबर्स आर यूज फॉर निटिंग स्वेटर्स. ओके, सो यू हैव टू रिमेम्बर दिस, लॉन्ग फाइबर्स फॉर निटिंग, शॉर्टर फाइबर्स फॉर वीविंग टू मेक शॉल्स. एंड फ्रॉम द वूलन यार्न वूलन क्लोथ्स लाइक स्वेटर्स आर मेड बाय निटिंग एंड वूलन फैब्रिक इज मेड बाय वीविंग. वूलन फैब्रिक इज मेड बाय वीविंग एंड फ्रॉम द वूलन यार्न, यानी कि वूलन थ्रेड जो हमें मिला है, वूलन क्लोथ्स लाइक स्वेटर्स आर मेड बाय निटिंग दैट वी हैव स्टडीड हियर. लॉन्गर फाइबर्स यानी कि वूलन क्लोथ्स आर मेड बाय निटिंग एंड वूलन फैब्रिक इज मेड बाय वीविंग. प्लीज रिमेम्बर दिस पॉइंट, द क्वेश्चन कैन रेज फ्रॉम हेयर ऑल्सो. नाउ द थ्री पॉइंट्स दैट वी आर डिस्कसिंग फ्रॉम वेरी यू नो वेरी फर्स्ट टॉपिक फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द चैप्टर, fibers, yarn, fabric, finally they are here. Fibers are extremely fine and thin threads like strands which are weaved together to form a yarn. बहुत ही पतले पतले हमारे पास threads thread form में होते हैं, ठीक है, जिन्हें weave करके क्या बनते हैं, हमारे yarn बनते हैं. जैसे मैंने आपको cotton में दिखाया था, I am not getting cotton where I have placed it. दिखाया था ना आपको कि बहुत पतले पतले स्ट्रैंड्स होते हैं और उनको वीव करने के बाद हमने क्या बनाया था, यार्न बनाया था, ठीक है. तो ऐसे ही देखिए यहाँ पे बना रहे हैं कि फाइबर्स को कलेक्ट करके ऐसे इस टाइप से रोल करके थ्रेड, पहले पहले तो हैंड टूल होता था, हैंड से ही करते थे. तो क्या बनाया, यार्न बनाया. यार्न इज मेड अप ऑफ फाइन थिन स्ट्रैंड्स कॉल्ड फाइबर्स. जो यार्न है हमारे वो फाइन थिन स्ट्रैंड्स, पतले पतले जो थ्रेड बने हैं उनको हम फाइबर्स बोल रहे हैं, ठीक है. नंबर ऑफ फाइबर्स वोवन टुगेदर टू फॉर्म ए यार्न, जब हम बहुत सारे फाइबर्स को इकट्ठा करते हैं तो हमारा क्या बनता है, यार्न. फाइनली ए फैब्रिक इज मेड ऑफ नंबर ऑफ थ्रेड्स कॉल्ड यार्न, जब बहुत सारे थ्रेड्स को हम क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं तो हमारा क्या बनता चला जाता है, फैब्रिक, ठीक है. अ नंबर ऑफ यार्न वोवन टुगेदर टू फॉर्म अ फैब्रिक. आई थिंक ये थ्री टर्म्स आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, बिकॉज वी आर स्टडिंग एवरी टाइम दीज थ्री टर्मिनोलॉजीज, राइट. सो प्लीज अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी टर्मिनोलॉजी. इफ यू अंडरस्टैंड इट देन डेफिनेटली प्रोसेस, वट आर द प्रोसेसेस, वट आर द टर्मिनोलॉजी, वट आर द टर्म्स, वट इज द प्रोसेस, एवरीथिंग विल बी क्लियर टू यू. ओके ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू सो मच.